बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं कामरान असलम और मेरे चैनल का नाम है इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर। फ्रेंड्स, मेरे पास आज एक आधी टीवी जिसको हम कहते हैं नॉर्मल टीवी, वो टीवी आया है, एलजी का है। इसमें प्रॉब्लम कुछ साउंड का है। इसको ऑन करते हैं, देखते हैं इसमें क्या इशू आ रहा है। अच्छा फ्रेंड, ये ऑन हो गया है। देखिए इसका वॉल्यूम भी अप है, 40 तक है, लेकिन इसकी साउंड नहीं आ रही। ठीक है, इसको ओपन करते हैं, चेक करते हैं आया इसमें क्या प्रॉब्लम है, डिटेल से आपको बताते हैं। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। अच्छा फ्रेंड, टीवी मैंने खोल लिया है। बहुत ज़्यादा डस्टी था, इसको मैंने सारी सर्विस की है क्योंकि ये देखने के लायक नहीं था, बहुत ज़्यादा डस्टी था। ठीक है, इसको मैंने खोल लिया। अब इसको हम चेक करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम इसके स्पीकर चेक करेंगे, क्योंकि नॉर्मली स्पीकर ही इसके जो है ख़राब होते हैं। अगर स्पीकर ठीक है तो फिर उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप लेंगे। फर्स्ट ट्रबल शूटिंग यही है कि हम इसके स्पीकर चेक करेंगे। ठीक है, ये हमारा मीटर आ गया, एनालॉग मीटर आ गया। ठीक है, इस पे अब हम इसके जो है चेक करेंगे। अच्छा, तारों को हम उतार लेते हैं यहाँ से। ठीक है, तारों को उतारने के बाद ये हमारा मीटर आ गया, ये कंटिन्यूटी शो कर रहा है। ठीक है, अब हम स्पीकर पे चेक करेंगे। ये देखें फ्रेंड, अच्छा ये देखें, ये कंटिन्यूटी शो नहीं कर रहा, तो मतलब है ये स्पीकर ओपन हो गया। ठीक है, ये एक स्पीकर ओपन हो गया। ये इसके अंदर कॉइल होती है, ये शो नहीं कर रही। ठीक है, अब इसी तरह दूसरा स्पीकर भी चेक करेंगे हम। ठीक है, इसकी भी केबल को हम उतार लेंगे। ठीक है, और इसको हम मीटर से चेक करेंगे। ये देखें। अच्छा फ्रेंड, ये कुछ थोड़ी सी मूवमेंट है, लेकिन ये इसकी कॉइल में कुछ इश्यू है, जिस वजह से ये कभी रीडिंग देता है थोड़ी, कभी ज़्यादा। ठीक है, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम बाजू का इस तरह होता है, ये ओपन हो जाता है, कभी आप इसमें आवाज़ आ जाती है। ठीक है, इसका मतलब ये स्पीकर भी इसका ख़राब है, क्योंकि इसके अंदर कॉइल के साथ वायर होती है, फ्लेक्सिबल वायर होती है, वो अक्सर डैमेज हो जाती है। ठीक है, ये देखें अब शो नहीं कर रहा है। ठीक है, ये भी ख़राब है स्पीकर। तो फ्रेंड्स, हम इसके स्पीकर चेंज करते हैं, उसके बाद फिर इसको चेक करेंगे कि आया ये वर्किंग में आता है या नहीं आता। ठीक है, अच्छा फ्रेंड्स, अब मैंने स्पीकर दूसरे ले आए हैं। ठीक है, दूसरे तार स्पीकर लगाए हैं मैंने इसमें। ठीक है, अब हम चेक कर लेते हैं कि आया इसके स्पीकरों का इशू था। ठीक है, तो पावर लगाते हैं, पावर ऑन करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये टीवी ऑन हो गया। ठीक है, ये इसकी आवाज़ आ गई है। ठीक है फ्रेंड्स, इसका मतलब ये हुआ कि इसके स्पीकर खराब थे, हमने स्पीकर चेंज किए इसके, और इसका फॉल्ट जो है वो दूर हो गया। ठीक है, ओके फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब को बटन को प्रेस करना मत भूलें। ओके, अल्लाह हाफिज़।